नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर बटुक और एक फिल्म समीक्षक जो कि कोई भी बेवकूफ़ इंसान कभी भी उठ के बन सकता है। दोस्तों, मैं भी हूं आपके जैसा ही एक मामूली दर्शक जो घटिया रिपीटिटिव कंटेंट और एक्टिंग देख देख के पक चुका है। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोगों को पता है, आजकल बॉयकॉट बॉलीवुड का ट्रेंड चल रहा है। देर आए दुरुस्त आए। होना तो ये बहुत पहले ही चाहिए था, जब बॉलीवुड ने हमें कचरा परोसना शुरू किया, वाहियात, घटिया और यूजलेस कंटेंट बना के। चोली के पीछे क्या है, चोली के पीछे। अरे अभी तो चुतियाबा शुरू हुआ है। सुनिए, वो जाता था मैं बुलाती थी, वो डालता था मैं रोती थी। वाह वाह, किसी सड़क छाप टुच्चे नहीं लिखा होगा ये। मुझे मेरा नहीं दिखता, तुम अपनी देख सकती हो, मेरा भी तुम देख सकती हो। हरामी पना देखो, देखा हरामी पना। थोड़ा पास आओ ना। अब ठीक है, थोड़ा और, now is it better? थोड़ा और। अब पूरा नजर आ रहा है। हवस का नंगा नाच। दोस्तों, सॉरी राज, जरा देर हो गई। जिस क्लास की आप हैं उन्हें देर हो ही जाती है। यही चूतिया मिला था क्या? तुम्हारा क्लास तो लो है ही, इनका क्लास कितना ऊंचा है यही समझाने के लिए तुम्हें यहाँ मतलब कुछ भी बेंचोद। बुलाया। यस जिया, मामला आ गया है क्लास का और तुम मार खा गई हो क्लास से। हम हैं ऊंची क्लास के लोग और तुम्हारा हमारी क्लास के मुकाबले में कोई क्लास नहीं। अरे मादर चोद। बॉयकॉट तो तब से करना चाहिए था जब बॉलीवुड ने हम शकल्स बनाई। आप खुद देखिए इस वाहियात बने की पराकाष्ठा को। डोंट फियर, कम नियर, पुट माय जवानी का स्कूटर इन थर्ड गियर। बाबूजी आज नहीं। क्यों? आज मेरा व्रत है। कौन? इसको देखने से पहले मैंने आंखें क्यों नहीं दान कर दी? Calm down, calm down, calm down. क्या हुआ? सच कहते सारे मर्द कमीने होते हैं। अखंड चूतियाफा दोस्तों, अखंड। जानी दुश्मन बनाई, 30 मारखा बनाई। देखो बैंचोद क्या चूतियाफा है ये। अरे कोई तो रोक लेता इसे। क्या बना क्या रहा था तू भाई? चमत्कार देखिए, चमत्कार को नमस्कार। बॉस, अमीर। मुझे गरीब मिल गया, अमीर नहीं चाहिए। आमिर साहब, कसम से कोई तो मरेगा आज मेरे हाथों। मतलब कुछ भी बेंचोद। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। गुंडा और हमसे ना टकराना जैसी महा ओछी चीजें बनाई। जिस काम के लिए तू बिल्ली का दूध पीकर दिल्ली से आया है, हुल्ला हुल्ला का नाम लेकर तूने मेरी खोपड़ी हिला दिया है, खड़ा कर दिया है मेरा, गुस्से से एक एक बाल खड़ा कर दिया। आप डेडिकेशन देखिए। मेरा नाम है बुल्ला, रखता हूँ खुल्ला। मेरा नाम है चुटिया, अच्छों की खड़ी करता हूँ मैं खटिया। आहा, कितना पोएटिक माहौल है दोस्तों। कोई बात नहीं, किसी महान आलसी ने कहा है, जभी जागो तभी सवेरा। कुछ हमारे हार्ड वर्किंग ट्रोल दोस्त बहुत ही कंफ्यूज हैं कि क्या बायकॉट करना है और क्या बायकॉट नहीं करना है। अब ये मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं उनकी जितनी हो सके उतनी मदद करूं। तो दोस्तों, मैं आपका ये डाउट बिल्कुल ही क्लियर कर दूंगा। नेपोटिज्म। दोस्तों, इन नेपोटिज्म की पैदाइशों को लगता है कि ये कोई राजा महाराजा हैं और हम इनकी प्रजा हैं।
कि जो कुछ चूतियाफा ये बनाएंगे हमें उसे देखना ही है दोस्तों, और प्रेज ही करना है। दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये इतने सेल्फ ऑब्सेस्ड नमूने हैं दोस्तों कि इन्हें लगता है कि दुनिया का केंद्र बिंदु जो है वो कहीं ना कहीं इन्हीं के इर्द गिर्द घूमता है। हमें नेपोटिज्म की पैदाइशों को कम्प्लीटली बायकॉट करना है ताकि नए फ्रेश टैलेंट जैसे कि मुझे और आपको मौका मिल सके दोस्तों। हाँ, अगर कोई स्टार पुत्री आपको बहुत ही पसंद हो, जिसे देख के आपकी बाँछें खिल जाती हों, जिसकी एक्टिंग से आपको कोई लेना देना ना हो, आप सिर्फ और सिर्फ उसकी खूबसूरती के कायल हों, तो आप उसकी मूवी देख सकते हैं, बशर्ते किसी को पता ना चले दोस्तों। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, नहीं, तो आते हैं अपने दूसरे पॉइंट पे। अधर्मी। दोस्तों कोई भी डायरेक्टर, एक्टर, एक्ट्रेस या प्रोड्यूसर जिसने कभी भी हमारे आपके धर्म का मजाक उड़ाया है दोस्तों, उसकी फिल्मों का हमें कंप्लीट बायकॉट करना है। अधर्मियों का विनाश होना समय की मांग है दोस्तों। पापियों का नाश आज हर एक सिनेमा गोवर की जिम्मेदारी है। थर्ड पॉइंट है रिमेक्स। दोस्तों रिमेक्स बनाने से अच्छा है कि उस पैसे से कुछ दान पुण्य कर लिया जाए, गरीबों में बांट दिया जाए, मेरे और आप जैसे। दोस्तों रिमेक्स बनाने से आज तक किसी जनमानस का भला नहीं हुआ। दोस्तों रिमेक्स बनाना मतलब चूतिया बनाना। हॉलीवुड और टॉलीवुड की ओरिजिनल मूवीज़ ओरिजिनल एक्टिंग के साथ जब हम हिंदी डबिंग में देख सकते हैं दोस्तों, तो मादरचोद रिमेक बनाना ही क्यों है। और तो और यहाँ पुरानी हिंदी मूवीज़ के भी रिमेक्स बनाए जा रहे हैं दोस्तों। मतलब पब्लिक को निहायत ही चूतिया समझ के रखा है। हिम्मत वाला, कर्ज, जंजीर, इन सब को यही सोच के बनाया गया होगा दोस्तों, हम तो कचरा परोसेंगे, तुम क्या उखाड़ लोगे। हमारे आपके सब्र का बखूबी इम्तिहान लिया गया है दोस्तों। गजब बेइज्जती है। अब भौंसड़ी के पैसे ही कमाने हैं तो और भी बहुत तरीके हैं। जाके शादियों और पार्टीज में मुजरा करो, मराओ, लेकिन भोली भाली जनता को क्यों चूतिया बनाते हो। जनता अब जागरूक हो चुकी है। बायकॉट करना हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसलिए रिमेक्स का फुल बायकॉट होना चाहिए। हिंदुस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, चाइना की माँ का। सॉरी दोस्तों, कभी कभी मैं गुस्से में थोड़ा इधर उधर निकल जाता हूँ। बात की जाए अगर हॉलीवुड के रिमेक्स की, अरे हॉलीवुड की मूवी तो उठा लोगे, तो वैसी एक्टिंग कहाँ से लाओगे। लास्ट पॉइंट है एरोगेंट सेलिब्रिटीज़। दोस्तों कुछ लोगों को एक गलतफहमी हो जाती है कि अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ। मैं दिखाता हूँ दोस्तों आपको कि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। मुझे पता है, आजकल तो ऐसा लग रहा है हमारी पिक्चर अगर बॉयकॉट नहीं करी तो विल फील आउट ऑफ प्लेस। तो प्लीज बॉयकॉट करते ना हाँ, हमारी पिक्चर भी करना थोड़ी बॉयकॉट, हमें लगना चाहिए। वी शुड बी इन द लीग ऑफ लाल सिंह चड्ढा एंड द लीग ऑफ। करवा ली ना बेइज्जती, आ गया स्वाद। Making these nepotistic stars ना, आप जा रहे हो ना फिल्म देखने, तो मत जाओ। Nobody has forced you. वाह पैसे की बर्बादी, वाह। And if you don't like me, don't watch me. I can't help it. मतलब क्या सोचा था कि पब्लिक को पता नहीं चलेगा, पब्लिक को कुछ समझ नहीं आएगा। दोस्तों अगर पब्लिक किसी को सर पर बिठा सकती है तो नीचे भी उतार सकती है और 4 जूते भी मार सकती है। सुल्तान, क्या कर रहा है? अबे क्या हो गया? लगता है बे? अबे लग रहा है। छोड़, अबे क्या बोलते हैं उनको? अरे न्योता देखते। क्योंकि जनता, हम और आप, हम ही इनके माई बाप हैं दोस्तों। दोस्तों मूवीज़ बायकॉट करना ही एक अकेला औजार है जो हमारे पास है।
हमें ऐसा प्रहार करना है दोस्तों कि इन एरोगेंट सेलिब्रिटीज का घमंड चूर चूर हो जाए। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे। बहुत लंबा दंगल चलेगा रे तोर हमारा। और ये हमारे और आपके सामने आके बिलबिलाएं, अरे कोई मूवी देख लो हमारी, अरे देख लो प्लीज, पैसे लेके देख लो। दोस्तों ये जितने लोग खुद को खुदा समझने लगे हैं, इंसान को इंसान नहीं समझते हैं, कहीं भी किसी भी फैन के साथ दुर्व्यवहार कर देते हैं दोस्तों, अपने स्टेटमेंट से बड़बोलापन दिखाते हैं, इन्हें इनकी औकात दिखानी है दोस्तों। देखिए, मतलब देखिए, ऐसे ट्रीट करेंगे आपको। मैंने ले लिया। ओ भाई लोग, क्या है? ऐसे लोगों की मूवीज से लेके इवेंट सब कुछ बायकॉट होना चाहिए दोस्तों। प्रहार परेशानी की जड़ पर होना चाहिए। सिनेमा किसी के बाप की जागीर नहीं है। सिनेमा था, है और रहेगा, हाँ दोस्तों, लेकिन शायद बॉलीवुड ना रहे दोस्तों। बायकॉट जिंदाबाद। अब आता हूं दोस्तों अपने अगले पॉइंट पर, किसे बॉयकॉट नहीं करना है। जमीन से जुड़े लोगों को बॉयकॉट नहीं करना है। जमीन तो किसान की माँ है हुजूर, माँ को बेच दूं। आउटसाइडर्स को ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करना है। हाँ, इन जमीन से जुड़े कलाकारों को भी ये बात समझ में आनी चाहिए कि गेहूं के साथ घुन भी पिस जाता है, इसलिए नेपोटिज्म की पैदाइशों के साथ काम ना करें। तो दोस्तों, बॉलीवुड को बायकॉट रूपी गंगा जल से एकदम पवित्र कर देना है। हेल बायकॉट, बायकॉट जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। नमस्कार दोस्तों, और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। एक बार फिर, बायकॉट जिंदाबाद, बायकॉट जिंदाबाद। बजाओ ताली।